Hello, my future doctor. Welcome to my channel. So, today we are going to see heart sound. Heart sound can be heard using the stethoscope. Now, stethoscope is the favorite and the loveliest part of every future doctor. Right? So, let's start. फर्स्ट साउंड जो है हमारा वो है लब एंड सेकेंड वन इज़ डब. लब कब हमें सुनाई देगा? ड्यू टू द क्लोजर ऑफ द एवी बल्ब. एवी बल्ब मतलब ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड बल्ब. एवी बल्ब क्लोज होंगे ड्यूरिंग वेंट्रिकुलर सिस्टोल. जब हमारा वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा उस टाइम एवी बल्ब क्लोज होंगे. ये लो पिच होंगे, दैट इज़ ये लाउडर होंगे एंड ये लॉन्गर ड्यूरेशंस के लिए होंगे. सो इट्स 4 पॉइंट एंड इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. नाउ इट्स फॉर डब. डब क्या है? ड्यू टू द क्लोजर ऑफ सेमी लूनार बल्ब. सेमी लूनार बल्ब जब क्लोज होते हैं तो हमें डब सुनाई देंगे एंड ये जॉइंट डायस्टोल में होंगे. जॉइंट डायस्टोल का मतलब है जब एट्रिया और वेंट्रिकल दोनों रिलैक्स कर रहे होंगे तो उस कंडीशन में हम बोलते हैं जॉइंट डायस्टोल. एंड ये हाई पिच होंगे, मतलब ये बहुत लेस लाउडर होंगे, शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होंगे. लब इज़ आवर लो पिच्ड एंड डब इज़ आवर हाई पिच्ड. लो पिच का मतलब है लाउडर, हाई पिच का मतलब है less louder. So it's our lub and the dub. Two hertz sound. Now next is our एबनॉर्मल साउंड. एबनॉर्मल साउंड का मतलब है हर्ट मरमर. मरमर मतलब कुछ वी से ना डोंट मरमर इन द क्लास, मतलब कुछ धीरे धीरे बोलते हैं उस टाइप से. तो दिस इंडिकेट वैल्वुलर डिफेक्ट, दैट इज़ ए बी बल्ब अगर हमारा डिफेक्टिव हो जाएगा तो उसमें हम बोलते हैं एबनॉर्मल साउंड. सो आवर हर्ट साउंड इज़ completed. Thank you everybody. If you like this video, please like, share and subscribe.